अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों माशाल्लाह बेहतरीन क्वालिटी का जानवर आपके लिए लेके आए हैं। आप देख सकते हैं माशाल्लाह क्वालिटी का जानवर फुल जेड ब्लैक। माशाल्लाह कान तो मेरे हिसाब से बहुत लंबे, माशाल्लाह इतने लंबे कान में आज के टाइम में बीटल बहुत मुश्किल से मिलता था। सींग की बनावट आप देख सकते हैं। महेश भाई सींग की बनावट दिखाना भाई को। माशाल्लाह बिल्कुल चपटे सींग है, छोटे सींगों का है। अभी जस्ट ये देख लो, आज 2 दांत उठा रहा है, 1 दांत उठा लिया, अभी दूसरा उठा रहा है। और 40 की हाइट पे, अभी जस्ट 39 और 40 की हाइट पे अंडू बच्चा है। माशाल्लाह क्वालिटी का बीटल है, देख सकते हो आपके सामने। घर के ब्रीडिंग का बच्चा है। हेलीकॉप्टर कान, भाई इसका 55 के जी रेट है। ओरिजिनल पाकिस्तानी रेट। अच्छा बाश अगर लंबी गर्दन, 1 नंबर क्वालिटी, ओरिजिनल पाकिस्तानी बीटल। माशाल्लाह बकरे इधर से दिखा, गर्दन दिखा। चलो बस